जस्ट लुक्स डिफरेंट कलर्स। मम्मी गप्पो बस ना। जी मम्मा वांट्स दिस। नहीं हो रहा है तो Welcome back to another episode of Hustle with Savi. You and I, we hustle together. It's time for another outfit from scratch. This wedding season, I have so many good shadi ka invites. I'm very excited for all my friends to get married. I think I'm more excited about their wedding than they are for their own wedding because mujhe naye naye kapde banane milenge. So last time, maine apni sister ki god bharai ke liye, I had stitched this outfit which was inspired by Manish Malhotra's outfit that Katrina Kaif had worn. And you all loved this video so much. So I decided today to stitch. Abhi unki शादियां दिसंबर ऑनवर्ड्स है बट मैं अभी से ही तैयारी शुरू कर देती हूँ ताकि यू नो अच्छे से मैं एक एक आउटफिट हर एक महीने में बना सकूं, मेरा भी ज्यादा खर्चा नहीं होगा. सो आई रियली हैव ऑलवेज लव्ड द साड़ी दैट प्रियंका चोपड़ा वोर इन द देसी गर्ल सॉन्ग एंड आई लव दिस साड़ी सो मच बट इट्स समथिंग दैट आई हैव ऑलवेज सीन एंड बीन लाइक कि पहन नहीं पाएंगे. आई एम अ प्रियंका चोपड़ा फैन, ओके, आई लव हर सो मच. आई फील लाइक दिस साड़ी वुड बी परफेक्ट टू वेयर लाइक अ रिसेप्शन ऑफ सम वेडिंग बट आई डोंट थिंक इट्स वेरी family friendly because the top of this is like a bikini top but it's very designer and sexy so I was thinking I'll make like a modest version of this like isi fabric isi type ka fabric pakad ke aur isi design ki line pe with the back and everything can be open because back pe to baal chale jayenge. That's like what I have in my mind. Abhi wo silai karne ke liye tailor se baat karke dekhna padega. Main abhi thoda sa kaam complete kar rahi hu aur Anupriya aayegi 3:30 baj rahe hai so I think she's going to come by 4:30 and then we'll set out to my favorite store where I go to buy fabric. Mere initially idea tha ki I'll go to Mangaldas market which is in town because वहाँ पे सस्ते मिलते हैं फैब्रिक बट देन पेट्रोल का जितना खर्चा होगा ना उधर जाके आने का उतने में मैं इधर बाजू की गली में जाके फैब्रिक ले लूंगी. महंगा तो महंगा उतने में उतना ही होता है, यू नो नो बडी काउंट्स फॉर द ट्रैवल दैट यू टेक टू गो ऑल द अदर साइड ऑफ बॉम्बे टू गेट सस्ता फैब्रिक. Anupriya is going to come. She's on her way. So before she comes, I thought I would get ready. Uska hi message aa raha hai mujhe. Getting ready matlab I just threw on a nice top and I put on some lipstick, sunscreen. I like to keep it minimal with my makeup. I don't like to apply a lot because I've been wearing a lot of makeup for camera and for shoots these days. You know, I'm a kajal girl. I love wearing kohl on my eyes. Even if I'm wearing no makeup, I wear like kajal mascara, lipstick. That's the bare minimum you can do to look presentable. Kajal I'm loving and using these days is by Mamaearth. They've launched the charcoal black long stay kohl pencil as well as the charcoal black long stay kajal. Mamaearth has curated India's first made safe certified kajal and you know a kajal makes a world of a difference. Your eyes just look more attractive when you have kajal on and these are super pigmented and glide on really easily so you don't have to do any amount of pushing or rubbing on your eyes. When it comes to my kajal and kohl pencils, I'm very choosy because I like to apply kajal on a daily basis but if it's something that has irritants in them then my eyes water quite instantly. But the Mamaearth kajals are made of really safe ingredients. The long stay kohl has vitamin C and castor oil in it and the long stay kajal has vitamin C and chamomile extract in it. While being safe and toxin free, these kajals are also super long wearing. I once took a nap after doing my makeup with this and I did not wake up with any panda eyes whatsoever. Despite being toxin free and eye safe formulations, these are absolutely long wearing and smudge proof and water resistant as well. You can see that I have this on my hand and no matter how much I smudge it, it does not budge from place. Same goes for the retractable pencil. Mamaearth also does this very cool thing that every time you order a product from their website, they're going to link your order to a tree that they will plant and they've made it a mission to plant 1 million trees by the year 2025, which I think is a great initiative. I'm going to make sure to add the link to this product in the description box. You can also go ahead to use my code SAROJ2021 and you'll get a 20% discount on the Mamaearth site as well as app. These are also available on Amazon, Nykaa and Flipkart. So Kajal or Kohl, you decide. Okay, we've come to this place. This is where I like to buy fabric. This is one option to consider. But puri saari shiny nahi chahiye na, apne ko shimmery. It just looks different colors. For me, it's grey. Anu thinks it's blue. And then now it looks similar to this blue. It's very confusing. I don't think it's grey, bro. Grey साड़ी बना सकते मुझे तो ग्रे ही लग रही है. पागल कहाँ से बीच लग रही है तुम लोग? अरे वो लाइटिंग की वजह से तेरे को लग रही है पागल. वो ब्लू लाइट गिर रही है उस पे इसलिए तेरे को वो ग्रे दिख रही है वो ब्लू लाइट से. You're not color blind ना? No. What is the color of this wall? चला कैमरा पे तो ये पिंक उठा भी नहीं रहा, बीच लग रहा. तो इसको हम ऑम्ब्रे कर पाएंगे डाय? कर पाएगा ना, लाइट डार्क ऐसे शेड करना है ना. हाँ हो जाएगी पर अपने को डिटरमाइन करना पड़ेगा ना कितना नीचे का पोर्शन के लिए डाई चाहिए. वो तो वो लोग ही बताएंगे ना कैसे हो जाएगा. व्हाट ऑल आर सी दिस कलर फाइनली शी फाउंड हर दिस कलर लुक्स बॉम्ब. हम्म
वो अच्छा है। ऐसे में ऐसे फैमिली शेड भी मिल जाता है। ये देखिए वो अच्छा है। तो ये शेडिंग देख रही है? हाँ, वो ही शेडिंग ही बोली मैं। Does it look good on my skin? Of course it looks good on your skin. ये इसको कर सकते हैं ऐसा? ये तो पिंक के साथ किया है ना, तो इसको तो इसी का अगर लाइट डार्क करना है तो ये रखना है। इसका अगर डार्क है तो वो भी कर सकते हैं, अगर इसका लाइट है तो वो भी कर सकते हैं। इसको लाइट करेंगे ना। और सेम कलर यू वॉन्ट टू हैव द सेम लुक बट यू कैन प्ले विद कलर्स? No, I want. I like that color. I like the look. I like everything about that sari. But usme lighting is making a lot of difference. I know. So we will do. Matlab I like. So this is in the same color palette. Now instead of going for grays, we can. I don't want so dark, but we can go with this. This and then we'll do a lighter shade of this. तो कितना मीटर लगेगा साड़ी के लिए और क्या रेट है इसका? ये 1015-1075 मीटर सिल्क। क्या ये साटन जॉर्जेट शेडेड? हाँ। तो कितना साड़ी के लिए कितना मीटर लगेगा? 5.5 मीटर लगता है। तो कितना होता है टोटल? 5000 से भी ज्यादा हो जाएगा। 5500 तो सिर्फ तेरा कपड़ा हो जाएगा, सिलाई अलग, बॉर्डर अलग, ब्लाउज अलग। क्या 15000 की तेरे को साड़ी चाहिए ताली? तो हम एक काम करते ये करते इसका ही लाइटर वर्जन बोलो, इसको भगा। बट दिस विल गो वेयर पल्लू? हाँ, तो इसका डार्क नीचे जाएगा। तो कितना उस पे करोगे आप? तो इज आल्सो लुकिंग नाइस। दिस टू लुक गुड। 31 and 32 in। हाँ, ये भी फैमिली शेड ही होते लाइट डार्क, इसी शेड में ठीक है ना? तो ये दोनों शेड ले लेते हैं। ये डायबल है? हाँ, ये डायबल है। अगर आप बोलो उसमें से कोई लाइट शेड का या डार्क शेड का करवाना है तो वो साथ में तो करवा। डार्क शेड करे कि वाइट रखे फिर ब्लाउज? उसका तो कॉन्ट्रास्ट में है वो। डार्क ही शेड करवा देगी तो ज्यादा अच्छा रहेगा उसके अंदर। लाइट है ना पल्लू तेरा? बट प्रियंका की साड़ी में शी इज वेयरिंग वाइट कॉन्ट्रास्ट। आई फील लाइक वी शुड डाई इट। स्लीव्स के लिए अगर ऐसा कुछ यूज किया तो अच्छा लगेगा ना? व्हाट वी आर थिंकिंग इज दिस फॉर द स्लीव्स, दिस विल बी आवर डाइएबल फैब्रिक फॉर द सैटिन, विस्कोस सैटिन दैट वी आर गोइंग फॉर। और फिर वो जो चमकी का ब्लाउज लेंगे वो खाली योक पे जाएगा, है ना? पक्का फुल नहीं सीक्वेंस? फुल स्लीव सीक्वेंस लगता है? फुल स्लीव? फुल स्लीव नहीं, वुडन दिस लुक वेरी पार्ट बाय पार्ट? फुल सीक्वेंस भी अच्छा लगेगा। वो वाटर सीक्वेंस है, वो सेल्फ सीक्वेंस अच्छा ही लगेगा। जैसे शाइन वाली सीक्वेंस रहती है ना वो इतनी अच्छी, वो तो बहुत चमकी है। बट व्हाट वी आर टेकिंग इज सटल। सो वी गिव द फैब्रिक फॉर डाइंग, उसको 3 दिन लगेंगे। तो अभी बहुत एंड मोमेंट पे काम होने वाला है वहां पर, बट ठीक है, उसको 3 दिन लगेगा। तो वी विल पुश द टेलर टू गेट इट डन इन 1 डेज टाइम, आई थिंक हो जाना चाहिए। वैसे मुझे पहनने की कोई घाई नहीं है, बस शूट करने की बहुत घाई है वो साड़ी के साथ। एंड हाउ टू मेक इट मॉडस्ट, व्हाट वी आर थिंकिंग इज वील डू फुल स्लीव्स बट कम्प्लीटली बैकलेस एंड लाइक अ डीप नेक, बिकॉज नेक कैन बी ऑल्टर्ड अकॉर्डिंग टू कितना पल्लू, तो वो तुम्हारा मॉडस्टी लेवल पे है। जो मेहमान है उसके अकॉर्डिंग पल्लू एडजस्ट हो सकता है। बाकी फुल स्लीव्स विल लुक गुड। सो फुल फैब्रिक पे 3700 का खर्चा हो गया। अभी मेरा ऐसा मन कर रहा है कि हम टैटू बनाने जाते हैं। Yeah, I know. So I don't know what I want for tattoo. There's this new place that is there also that's open. So my tattoo artist तो अभी ये time पे free नहीं होगा. And the people are only messaging me. तो मैं उनसे बात कर रही हूँ कि अभी अगर available है slot तो जाके I want to get a tattoo done. I want to get it here. So that I can't see it in case I don't like it. Then it's okay because it's a new place. It's not my regular tattoo artist. Next morning. I love this tattoo so much. So it's been like 24 hours since my tattoo and this is what it looks like. The aeroplane is right here and it's like an armband. This is my first properly shaded tattoo. Like there's some amount of shading on my feather which is on my ankle, but this is like so well shaded. The camera is such an essential part of everything that I do, and having chosen to do YouTube now, I think it was just the apt time to get this. Even though it was impulsive, I always know ki mujhe kya karwana hota hai. Like mera Pinterest का जो tattoos वाला mood board है, it's always filled because every time I scroll through Pinterest, I keep adding whatever I would likely want. तो जब भी मेरे को वो इच्छ होती है ना खुजली के चलो आज करा लेते हैं, तो I go to that mood board and then I select whatever I want, select the part where I want it and get it done. This tattoo has to be my favorite one. Like this looks so sleek and sexy. Got my sun and moon also touched up. Very happy with how this entire hand turned out now. Like I love the camera so much. Faith is of course over here. Sun and moon is here. So I feel like I'm done with this hand. I'm very happy with how this arm of mine looks now.
अभी डाइम होके मिल गया हम लोगों को वाटर सीक्वेंस इन द डार्कर शेड दैट वी चोज. सन में मस्त लग रहा है ना. सो दिस इज गोना बी लाइक फॉर अ ब्लाउज एंड देन वी गॉट अ शेडेड फैब्रिक फॉर द दिस इज अ सस्ता वाला सैटिन विस्कोस सैटिन सो लाइक अ जॉर्ज. सस्ता सारा 350 रुपीज मीटर दो. 350 इज क्वाइट एक्सपेंसिव. नहीं प्योर वाला सैटन वाज 1095. अभी मुंबई महंगा है मम्मी. सब लोग मेरे को बोलते ये मैं अपने शहर में इतने में करा देती. मैं बोली तुम्हारे शहर में आने तक का मेरा जो खर्चा भाड़ा होता उसका क्या. दिस इज नॉट एग्जैक्टली. ओह माय गॉड यू डिड सच अ बिग ब्लंडर. व्हाट. आई हैड अ प्योर सैटन सारी विद मी एग्जैक्ट शेड. दिस शेड. Not this, yeah, this kind. But then desi girl sari, we have to make yeah, from... Yeah, desi girl color. Just shut up. Priyanka's color is not lavender, definitely. It's like a beige, grey. Yeah, grey color had. उसपे ब्लू लाइट. अब मम्मी गप्पो बस ना मी सांगते ना काय तरी. हाँ सो दिस इज द कलर वी गॉन फॉर. मम्मी का भाषण बाद में. अभी मनीष नगर जाना है. इसके लेस लेनी है और जो भी बीड्स वीड चाहिए ब्लाउज के लिए. गिरा दी फोन. वेरी गुड. लो थैली में डालो. चलो निकलते. रिवर्स सीट बेल्ट लगाओ. आई लगाओ. अंकल मेरे को कल चाहिए लेकिन मिलेगा. कल ही चाहिए जी. मेरा हमेशा घोड़े पे बैठ के काम होता है. तो इसका वाटर सीक्वेंस का ना मुझे ब्लाउज चाहिए. डीप नेक फुल स्लीव्स बैकलेस और बैक में मेरे को ऐसा ब्रोच जैसा चाहिए. तो अपने को क्या. हाँ तो क्या बैक में एक इंच का पट्टी रख दूँ. हाँ मतलब वो उधर ही हुक और उसपे अपन कुछ स्टोन का लगाए तो और भी चलेगा. तो फिर ब्रोच की जरूरत नहीं पड़ेगी. जरूरत ही नहीं है. फिर इसके नॉट बना देंगे ना ये वाले. हाँ, वैसा कर दो. यहाँ से डायरेक्ट नॉट आ जाएगा. हाँ, गार्ड बन ठीक है. नॉट नो हुक. प्लेन ऐसा गोटा पट्टी नहीं. प्लेन सिल्वर प्लेन. मिरर तो आई हैव ऑलरेडी डन सो आई कांट डू दिस अगेन. यू कैन डू लाइक दिस सुना दिस काइंड ऑफ थिंग टू अ ट्रेडिशनल देन इट्स नॉट शी. हां हां बैकिंग के लिए सी समथिंग लाइक दिस इन सिल्वर. कैसा मीटर है ये. मीटर नहीं पूरा रोल आएगा. नौ मीटर का कितना है. 2750. महंगा तो मेरा लेस हो जाएगा मम्मी. इसमें थोड़ा ब्रॉड है क्या. है तो बहुत गॉर्जियस. गॉर्जियस लाइक द लुक ऑफ दिस एंड दिस इज लाइक. ये सिंगल ही लगाना पड़ेगा ना. समथिंग डिफरेंट ना. दो सिल्वर्स वर नॉट गिविंग दैट मच फील. दैट इज द कॉमन वाला ना. मतलब दिस इज ये निकलेगा ना. मतलब अस्तीन के लिए रहेगा ना क्योंकि अपन स्लीव्स पे नहीं ले रहे थे ना. तो बट वी टेक दिस एंड आई वांट टू वेयर एनी एक्सेसरीज विद दिस. विदाउट मनीष नगर तो हमारा क्या ही होता ना. मम्मी का तो क्या ही होता. हर दूसरा दिन मम्मी मनीष नगर में ही मिलेगी तुम लोगों को. पुल लिखा है तो भी पुश करोगे. तुम लोग के जैसे लोगों पे ही मीम्स बनते. इसको एक एक कर काट के लगाना पड़ेगा आपको. इसके ऊपर ये लगा कि नीचे बैकिंग लगवा दूँ ना. नहीं बैकिंग नहीं लगाना. ये खाली. हाँ खाली होल्ड करेगा ना. होल्ड करेगा तो ये बस. बैकिंग में क्या होएगा ना. बहुत स्टिफ नहीं होएगा. ये हमारा मशीन नहीं चलेगा इस पे. मैं मेरा है बाद में उससे लगवा दूंगा. 2000 ब्लाउज का ले रहे हो. हाँ पेस्टिंग वाला. अच्छा ये जो है ना स्लीव्स पे भी मेरे को ये लगा दो. एज पे ना. हाँ खाली एज पे बचेगा तो मैं लगा दूंगा. दिस इज द स्टोर में यू विल फाइंड माय मदर एट फुल वीक. फुल वीक ऑर्डर बताऊं के लिए. ऐसे कॉटन के है. कॉटन की अच्छी ड्रेस आई. हाँ दिखो. ना बोल रहे हैं मम्मी तुम्हारे दिलाने के. क्या मम्मी दिल नहीं है तुम्हारे पास दिलाने को. ऐसा जो ब्लैक अभी मैंने ली ना वैसी कुछ. बट इसके आमोल्स बहुत बड़े हैं. रहने दो फिर. वो ब्लैक दे दो अभी के लिए. और ये जॉगर्स करो बराबर हिसाब. दीज आर द जॉगर्स. 1250 नहीं दे रही हूँ अंकल. ये इसका ऑनलाइन क्या बात हुई है मम्मी तुम्हारी. ये शॉर्ट्स में मेरी साइज नहीं है. यू स्पेंड जस्ट एज मच एज आई वुड स्पेंड इन H&M इन मनीष मार्केट. ओके मम्मी
ए, इतना फटाफट धड़ाधड़ मेरा जीपे हर जगह मार के तुमने आराम से 10,000 का खर्चा कर दिया भी, खड़े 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 बस ऐसी, बट अच्छे खासे कपड़े मिल गए। वी गॉट दिस नाइस मैक्सी ड्रेस कॉटन का, तीन चार कपड़े में क्या हॉल, अच्छा अच्छा ही मिलता है मनीष नगर में, ऐसा नहीं। बट मम्मी ने आज खाना नहीं खाया, दोपहर की नींद नहीं ली, अभी तुम मास्क उतार के अपनी शक्ल दिखाओ, अभी तो दिखाओ दिखाओ, हाँ दोपहर को सोई नहीं हो। वैसे मेरी माँ ना ऐसे दोपहर को सोने के बिना इधर का उधर दाना नहीं करेगी, मेरे को खाना नहीं देगी अगर उसकी नींद नहीं होती है, बट मैं शॉपिंग में बिल भर रही हूँ तो मम्मी के ऐसे भाई सैंडविच का पीस नहीं खाए। चलो छोटे बच्चे थे ना उनको कैंडी लैंड में छोड़ देते थे, ये भी चाहिए ये भी चाहिए। ड्राइव सेफली एंड ओबे ट्रैफिक रूल्स, आई ऑलवेज डू। सेफली, आपका फोन नंबर ही नहीं था मेरे पास, फोन करके पर्ची भेज दिया सारा, बन गई ये साड़ी लेकिन। हाँ बन गई। चल चल कमिंग इनसाइड, चल चल देखो, देन कम, आई एम टेलिंग यू कम इनसाइड, इतना ज्यादा चेंजिंग रूम है। I've come for the fitting of the blouse and he's not given a good fitting at all. Like it doesn't look good at all. Like look at this. This dent that is coming looks so shabby. I feel like the cut is only so inappropriate. The sleeves are not tight at all. He's given me such baggy sleeves. This is not what I was looking for. This looks like some top. I hate it. ये जो ये bagginess आ रहा है मेरे को बिल्कुल नहीं चाहिए। थोड़ा sleeve चढ़ाने में थोड़ा high भी ज़्यादा नाम दे दिया। और ये fit कितना time लगेगा अभी इसको? एक घंटा लगेगा। A few inches later. Fitting number 2 time. I'm very scared for this fitting. It's not done well. The anxiety max. इधर अभी भी है। ये हो जाएगा ना? अभी अभी जस्ट 2 मिनट। बट इधर नहीं हो रहा है तो फिर इधर भी नहीं हो रहा चाहिए ना? बस कपड़ा स्ट्रेच हो रहा है मैडम, कहीं का नाम ज्यादा दे दिया कहीं कम दे दिया, ऐसा है वो, इसकी वजह से। ये भी ऐसा क्यों आड़ा टेढ़ा जा रहा है? ये पेस्टिंग है और सीक्वेंस है, आप थोड़ा सा उसका देखो, सिलाई से कर दो, ये पूरी सिलाई कर दे, टाका निकाल दे, सिलाई से कर दे, पक्का ठीक होगा ना? नहीं हो रहा है तो अरे मैडम मैं करके दे रहा हूँ, 10 मिनट में करके दे रहा हूँ आपको। आप नहीं किए ना एक बार में, मैंने इधर से चल के निकल जाऊंगी बस। सिर्फ कपड़े का फर्क लग रहा है और कुछ नहीं, वो ऐसा है मेरा 20 साल पुराना कारीगर है। ये काट दो, ये काट दो, ये नहीं अच्छा लग रहा है बिल्कुल नहीं। हाँ निकाल, काट के निकाल, लुक तो आ नहीं रहा है और अच्छा भी नहीं लग रहा है। नहीं हमने ट्राई किया, नहीं अच्छा लग रहा है, इस पे क्या दाग लग गया है, पूरा यूज हो गया इसमें। उस दिन पूछे थे मैम आपने आप यहाँ के लिए, उनको पूछे थे उस दिन। मैंने पूछी इधर पहले कौन बैठता था तो क्यों, तो वो बोले कि नहीं बैठते इधर अभी, वो तो मैंने YouTube पे वीडियो बनाती हूँ, बस लास्ट टाइम तो ये बिल जहाँ बनाए थे ड्रॉइंग कर रहे थे उसमें मैंने जूम करके इनका नंबर अभी निकाले 1 घंटा पहले, खुश मेरी मेरे को डीप है ना तो उसका इशू है, अभी खुद ही डीप लगेगा, यहाँ से भी कम हो गया ना, खुद ही डीप ऐसे लगेगा। वो हम लोग को बोला कि पूरे स्लीव में इनका हार्ड लंबा है तो पूरा कपड़ा उसमें चला गया। भैया मैं बोल रही हूँ आप उधर ऐसा एरो डालो कि जिसने मेरा व्हाइट आउटफिट किया है वही टेलर बराबर है, उनका ही नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन में बोल देना। मेन थिंग दैट हैज हैपेंड इज दैट स्टोर इज नॉट टेकन ओवर बाय सम अदर टेलर, दैट इज द होल मेस अप दैट हैपेंड, बिकॉज आई वेंट सो कॉन्फिडेंटली इन द स्टोर in that 1 hour last time the white outfit was perfect. I'm going to make sure to leave this tailor's contact details in the description, honestly, like even if you stay in Bombay. Dekho main abhi raat ke kitne baje hai, 8:30 इधर बैठी हूँ एंड ही इज फिक्सिंग माय ब्लाउज फॉर मी, ऑलवेज लीविंग लास्ट इन मनीष मार्केट व्हेनेवर वी आर मेकिंग दिस आउटफिट फ्रॉम स्क्रैच। इन लुक सब बंद कर दिया, हम कहाँ से जाए, मम्मी नहीं आए, हाँ आप मेरी मम्मी को जानते हो, बोल दो ना अंकल जा रहे हो मम्मी घर पे, यहाँ से नहीं खुलेगा बेटा वो वाला गेट है ना जी, कहाँ से, यहाँ से स्ट्रेट है सर, ओके ये शटर भी बंद है, कौन सा शटर खुला है, हाँ चलो नहीं बस हम दो है, निकाल दो हमको, कितने बज रहे आज, कितने बज रहे हैं, निकाल 11 बजे, खाना भी नहीं खाया हम लोगों ने। मनीष नगर में दुकान वाले तुम्हारे लिए पूछ रहे थे, सी हाउ अनपॉपुलर आई एम इन मनीष मार्केट, एनीवेयर एवरीवेयर डजंट रियली मैटर, यही वो औरत है जो भर लॉकडाउन में भी मनीष नगर के शटर खुलवा के लोगों से शॉपिंग करती, तुम्हारा कपड़ा मिला नहीं, उन लोगों को बिजनेस दी ना,
बट अभी मैनेजेबल कंडीशन से उसने डीप किया, मतलब अपन स्ट्रेट रखते हैं ना, यहाँ पे रखते हैं ना, उसे यहाँ से लिया है तो फिर अभी यहाँ से लिया तो ये थोड़ा गिर रहा है, तो ही डिड हिज बेस्ट। 5 बजे उठना है साड़ी ड्रेप करने के लिए। The next morning. ऐसा बनाया है मैं जितनी बार झुकूंगी गिर जाएगा। झुकूंगी नहीं, वो गिरेगा ही गिरेगा। नहीं इस तरह के से बैक काटा है ना, इतना डीप, लाइक आई टोल्ड हिम आई वांट बैकलेस बट नॉट सो डीप दैट द स्लीव्स आर लेजिट फॉलिंग। अभी किस भरोसे पे मैं ये लेके जाने वाली हूँ साड़ी, आई डोंट नो। लाइक एक्चुअली जब शादी में पहनने का टाइम आएगा आई विल हैव टू पुट डोरी पीछे। लाइफ पार्टनर से ज्यादा टेलर पर भरोसा होना चाहिए मालूम है लाइफ में। ऐसा क्यों? क्योंकि शादी शादी में शादी के कपड़े अच्छे नहीं, शादी वाला भाग गया चलेगा बट कपड़े तो अच्छे, टेलर अच्छा नहीं। लाइफ पार्टनर पैसा ही नहीं देगा तो टेलर का मेरी कमाई क्या, मेरे लिए इनफ नहीं है ये सब। तुम्हारा जो लॉजिक है ना लाइफ पार्टनर में पैसे के लिए, एक्सक्यूज मी, ये सब दिख रहा है आपको, हमने खुद बनाया है। यस But anyways, this is what the sari's full effect is looking like. I really like the fabric choice, the lace, the blouse ka fabric. Everything that I selected for the sari, I think looks bomb because the fabric feels super luxe and very sexy on my skin. And the lace is also just the perfect amount of luxury. Like neck piece and the earrings and everything. Jo pura plan tha, I literally had a shoot plan with the sari right now. But I had to can because abhi ye sari ek jagah pe tiki hui hai because of all possible jugaad. Like mom ne इसको पीछे से पिन किया है इधर, लाइक देयर इज नो स्कोप ऑफ पिनिंग इट टू द ब्लाउज बिकॉज माय ब्लाउज इज कांस्टेंटली फॉलिंग, सो माय ब्लाउज विल नॉट बी एबल टू टेक द वेट ऑफ द साड़ी। सो द ओनली वे टू नाउ सैल्वेज दिस इज टू पुट लाइक अ डोरी इधर। तो अब जब मुझे शादी के लिए पहनना होगा तब मैं इधर एक डोरी डाल के एक लटकन अच्छा सा खरीद लूंगी। लेट मी नो इन द कमेंट्स व्हाट डू यू ऑल थिंक अबाउट इट। दिस इज लाइक माय टेक ऑन द modest version of the desi girl sari. Let me show you what it looks like in the mirror as well. This thing that is constantly happening is what I'm not able to avoid. Like main kaise hi usko avoid karu, wo gir raha hai because my back cut is so deep. But look at the sari dude, I love it, look at that. It turned out so beautiful. Agar blouse mess up nahi hua hota, the sari looks really really gorge. Kya lag raha hai aapko meri designing skills ke bare mein? The shading on the fabric has also come so well na. That's it for this vlog you guys. I really hope you all enjoyed making this sari with me. It was quite a roller coaster. Of course if you stay tuned on my vlogs when I do attend the weddings, you will know what I do to fix this. If you have any suggestions how we can amp up or make this sari even better or salvage the situation, then let me know in the comments. I'm always open to suggestions. For today's video, Sara's Sport Channel goes to Sanika Maikar. Thank you so much for watching and supporting my channel. If you want to be a part of next video Sara's Sport Channel, you know what to do. Hit that subscribe button and bell icon. Join next video and also leave a comment down below saying hashtag Sara Squad and here's a chance to be a part of my next video Sara Squad shout out. I will see you guys very soon in another video. Bye guys, love you.